नंबर 7, ऑस्ट्रेलियन मैगपाई। ये परिंदा ऑस्ट्रेलिया में बहुत ज़्यादा पाया जाता है और जब इसका ब्रीडिंग सीज़न होता है तो ये बहुत ही ज़्यादा गुस्से में होता है। ये अपने ब्रीडिंग सीज़न में इंसानों पर भी हमला कर देता है। इसीलिए इसके ब्रीडिंग सीज़न के दौरान ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट की तरफ से ये ऑर्डर होता है कि आप घर से कोई कैप या छतरी लेकर निकलें ताकि इसके हमले से बच सकें। ये परिंदे अक्सर एक दूसरे के साथ भी लड़ते हुए पाए गए हैं।